हेलो फ्रेंड्स। अगर आप भी परेशान हैं इस सीजनेबल कोल्ड से, कफ से, बुखार या फिर बहुत ज़्यादा सूखी खांसी या सर्दी आपको हो रखी है तो ये काढ़ा आपको एक बार में ही राहत दिला सकता है। ये इतनी ज़्यादा फ़ायदेमंद है कि ये काढ़ा आपको 100 तरह की बीमारियों से बचा कर रखने में कारगर है और ये आपके इम्यूनिटी पावर को भी बढ़ाने में आपकी मदद करता है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक ग्लास पर 1 छोटी चम्मच काली मिर्च लेंगे और इसे हम दरदरा कूटकर तैयार करेंगे। काली मिर्च से हमारे गले के अंदर होने वाली खुजली, जिससे हमें बार बार खांसी होने लगती है, उस प्रॉब्लम को ये काली मिर्च जो है वो एकदम ठीक कर सकती है। बस अब ये हो चुका है, देख सकते हैं। दरदरा कूटकर इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब हम 8-10 लौंग लेंगे, थोड़ी सी दालचीनी, और इसे भी थोड़ा सा कूट करके तैयार करेंगे। लौंग हमारे गले के लिए, वैसे तो लौंग और दालचीनी दोनों ही फ़ायदेमंद चीज़ होती है, पर लौंग हमारे गले के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ होती है और दालचीनी से जो है हमारे बॉडी को थोड़ी सी गर्मी मिलती है। इसे भी हम बर्तन पर रख लेंगे। अब हम अदरक ले रहे हैं। अदरक लगभग 1 से 1.5 इंच लेना है और अदरक को बिना छीले ही इसे हम रफली पहले छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर रख लेंगे, ताकि हम इसे आसानी से ग्लास के अंदर कूट सकें। तो चलिए इसे भी थोड़ा सा दरदरा कूट कर तैयार करते हैं, जिससे अदरक का रस जो है वो अच्छी तरह से हमें काढ़े पर मिल सके। अदरक को भी निकाल लेते हैं अब ग्लास पर से, और इसे भी बर्तन में रखते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे काढ़े की सबसे ख़ास चीज़, गिलोय। देखिए, ये गिलोय है जो हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को ठीक ही नहीं करता बल्कि बढ़ाता भी है। एक अकेला गिलोय आपके अंदर की 100 बीमारियों को ठीक कर सकता है। गिलोय के बारे में आप गूगल कर सकते हैं, इसकी जानकारी ले सकते हैं, और यूट्यूब पर भी बहुत से वीडियो इसके बारे में आपको मिल जाएगी। गिलोय को पहले हम छोटे टुकड़ों में कट कर लेते हैं। अब इसे हम कूटकर तैयार करेंगे। चलिए अब कूटे हुए गिलोय को भी हम बर्तन में से निकालते हैं और इन सभी चीज़ों को कूट कर तैयार करने के बाद इसमें हम कुछ खास गुण वाले औषधि पत्तों को डालेंगे। अब इसके साथ में ले रहे हैं थोड़े से नीम के पत्ते। देख सकते हैं नीम के बिल्कुल जो नए पत्ते हैं उसे हम इस्तेमाल कर रहे हैं। इस सीज़न में नीम के नए पत्ते लग जाते हैं और इसमें पुराने पत्तों के मुकाबले जो है थोड़ी सी कड़वाहट कम होती है। अब इसमें हम डालेंगे अडुलसा के पत्ते। ये जो पत्ते आप देख रहे हैं ये अडुलसा के पत्ते हैं। इसे हम लोग देसी भाषा में बासक के पत्ते भी कहते हैं। ये पत्ते इतने ज़्यादा कफ और खांसी के मामले में फ़ायदेमंद हैं कि पुराना से पुराना बलगम को भी ये आपके चेस्ट में से बाहर निकाल देता है और आपके खांसी को ठीक कर देता है। किसी भी तरह की खांसी अगर आपको है तो 100% ये उस खांसी को जड़ से ख़त्म कर देता है। एक तरह से मानकर चलिए कि किसी भी तरह की खांसी में ये आपके लिए एक रामबाण औषधि का काम करता है। अब इसके साथ में ले रहे हैं
20 से 25 तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्ते भी जो हैं ये आपके गले के लिए फ़ायदेमंद होती है और शहद के साथ मिलाकर खाने से ये खांसी को भी ठीक कर देती है। अब इसके साथ में 2-3 तेज पत्तों को धो करके डाल देंगे। साथ में डालेंगे थोड़ी सी मात्रा में हल्दी पाउडर और 2 गिलास पानी को इसके साथ में ऐड करके काढ़ा को तैयार करेंगे। अगर आपके पास कच्चा हल्दी या गांठ हल्दी उपलब्ध हो तो आप उसी हल्दी को इस्तेमाल करें, वो हल्दी पाउडर से ज़्यादा फायदा करेगी। तो चलिए 2 गिलास पानी को इसमें डाल दिया है और अब इसे हम बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाएंगे। यहाँ पर हमने गैस ऑन कर दिया है और गैस के फ्लेम को बिल्कुल कम करके इसे हम पकने के लिए छोड़ देते हैं। 15 से 20 मिनट लगेंगे और पकते हुए इसका पानी जो है बिल्कुल आधा आपका बच जाएगा। देख सकते हैं पकते हुए पानी बिल्कुल अब आधा हो चुका है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद करेंगे और छन्नी से इसको छान करके रख लेंगे। ये काढ़ा पीने के लिए तैयार है और इस काढ़े को सभी लोग पी सकते हैं। ये 1 गिलास काढ़ा 3 व्यक्ति आराम से पी सकते हैं और अगर एक ही व्यक्ति को पीना है तो आप इसे अच्छे से ढक कर रख दें और जब भी पीना हो आप इसे गर्म करके पिए। हल्का सा इस काढ़े को हम ठंडा होने देंगे और फिर इसमें 1 चम्मच शहद मिला करके हम इस काढ़े को पी सकते हैं। अगर आपको मधुमेह यानी शुगर की अगर बीमारी है तो आप इसमें शहद को ना मिलाएं, ऐसे ही पी लें। और अगर आपको शुगर की प्रॉब्लम नहीं है तो आप इसमें 1 चम्मच शहद मिला करके पी सकते हैं। बहुत ही फ़ायदेमंद काढ़ा है ये। और आज आपसे मैं नहीं कहूँगा कि वीडियो को लाइक कीजिए। आज बस हाथ जोड़कर आपसे एक ही रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि देखिए महामारी का दौर चल रहा है और इस वक्त ये काढ़ा आपके लिए अमृत के समान है। तो प्लीज़ आप इसे घर पर बनाइए और पूरा परिवार मिलकर कम से कम दिन में 1 बार इसका इस्तेमाल आप ज़रूर कीजिए और स्वस्थ रहिए, क्योंकि आपसे ही हमारी पहचान है और हमेशा रहेगी। इसलिए आपका स्वस्थ रहना हमारे लिए बेहद ही ज़रूरी है। सो प्लीज़ आप इसे घर पर ट्राई कीजिए, बनाइए और स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।